इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बड़े अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है जी आप सबको कि चीफ साहब की डेथ हो गई है। रजा फैमिली वाले सारे चीफ साहब को बड़े अच्छे से जानते होंगे और बहुत प्यार करते थे, बहुत दुआएं आपने उनके लिए की थी। ज़्यादा लंबी बात मैं नहीं कर सकता। अभी आधा घंटा पहले ही अभी हम शायद के घर ही बैठे हैं, हॉस्पिटल से उनको घर लेके आए हैं। चीफ साहब अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। आप सब एक एक जो सूरह फातिहा है उनके लिए लाजमी पढ़ दीजिएगा। और आप लोगों को बताना था कि लाइव भी आ जाना था यूट्यूब पे, लाइव और व्लॉग में भी 1-2 दिन में ना कर सकूं। अपना ख्याल रखिएगा और चीफ साहब की मग़फ़िरत के लिए दुआ कीजिएगा।